हेलो, वेलकम बैक वंस अगेन इन बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स प्रैक्टिकल सेशन। तो इन अवर लास्ट प्रैक्टिकल सेशन वी हैव कंप्लीटेड द टॉपिक ऑफ क्लैंपर सर्किट। सो इन अवर लास्ट प्रैक्टिकल सेशन वी हैव कंप्लीटेड द प्रैक्टिकल सेशन ऑफ क्लैंपर सर्किट, मींस वी हैव कंप्लीटेड टिल एक्सपेरिमेंट नंबर 16, 17 एंड 18। नाउ इन दिस मैनुअल एक्सपेरिमेंट नंबर 19, 20, 21 इज रिलेटेड विद बीजेटी टेस्टिंग। Means you have to test the BJT with the help of CRO and multimeter whether to identify the terminals of BJT. Means if you are having the three terminals of BJT, collector, base, emitter, so which one is base terminal, which one is collector terminal, which one is emitter terminal. So you have to find out the terminals of BJT and you have to test the BJT whether it is forward bias or reverse bias with the help of CRO or multimeter. So this all are the three experiments of experiment number 19, 20, 21. So we are directly coming towards the main core experiment, experiment number 22. So today we are going to see the experiment number 22 of this manual. It is the test the performance of BJT operated in CE mode. So today we are going to see the operation of BJT in common emitter configuration mode. So already we have discussed this thing in our theory session. We have already covered this common emitter configuration in theory part. We have also seen and understand this common emitter input characteristic as well as output characteristic. So if you have remember, we have already completed in our theory part this common emitter configuration. In this common emitter configuration, emitter terminal is common to base and collector terminal. So your input voltages and input currents are base to emitter voltage is the input voltage and base current is the input current. Similarly, the output current is collector current and output voltage is VCE. So in a characteristic, we have also seen if the input characteristic of common emitter configuration, it is a graph which is plotted between input voltage versus input current. So it is a plot of VBE versus IB at constant VCE, means output voltage is kept constant. And we have to plot the characteristic between input voltage versus input current. So this is the input characteristic of common emitter configuration. Similarly, for output characteristic of common emitter configuration, we have to keep the input current at constant and we have to plot the characteristic between output voltage versus output current. So output voltage is VCE and output current is IC. We have to plot the characteristic between these two readings and keeping the base current input current constant. So this all thing we have to now we have to perform this practically also. We have to test the performance of BJT in common emitter configuration. So this is your experiment number 22. So in your experiment number, sorry, this is experiment number, yes, correct, experiment number 22. So experiment number 22 is the test the performance of BJT operated in common emitter configuration. तो ये कॉमन इमिटर कॉन्फ़िगरेशन का हम लोग को प्लॉट करना है, ग्राफ प्लॉट करना है, इनपुट कैरेक्टरिस्टिक भी आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक भी। तो ये सर्किट जो है वो आपको ब्रेडबोर्ड पे माउंट करना होता है और ब्रेडबोर्ड पे माउंट करके वोल्ट मीटर एम मीटर कनेक्ट करके आप वोल्टेज और करंट की रीडिंग नोट डाउन करते। तो ये आपका BJT है वो कॉमन इमीटर कन्फिग्रेशन में BC1107 NPN टाइप ट्रांजिस्टर है ये। और यहाँ पे आपको इनपुट में बेस रजिस्टर लगाना है 100 किलो ओम का, आउटपुट में 1 किलो ओम का कलेक्टर रजिस्टर लगाना है। ये आपका VBB सप्लाई वोल्टेज है जो फॉरवर्ड करती है, फॉरवर्ड बायस करती है इनपुट जंक्शन को, और ये जो बैटरी है VCC ये रिवर्स बायस करती है आपके आउटपुट जंक्शन को। तो हम लोग को ये बैटरी सप्लाई वेरी करके ये दोनों का वोल्टेज मेजर करना है, VBE और करंट मेजर करना है। इसी तरीके से आउटपुट की तरफ जो बैटरी है VCC उसको वेरी करके आउटपुट वोल्टेज VCE और IC को मेजर करना है, मॉनिटर करना है। तो ये आपकी सर्किट डायग्राम जो आपके मैनुअल में दिया हुआ है, ये एक्चुअल में आपको जो ये सर्किट डायग्राम माउंट करना था और क्या क्या मेजर करना है, बेस करंट, VBE, कलेक्टर करंट, VCE। तो इनपुट करंट, इनपुट वोल्टेज, आउटपुट करंट, आउटपुट वोल्टेज। अब आपको इसमें ऑब्जर्वेशन में क्या दिया हुआ है, क्या चीज़ दी हुई है आपको ऑब्जर्वेशन में। तो ये ऑब्जर्वेशन में सबसे पहला पार्ट बोला है इनपुट कैरेक्टरिस्टिक को प्लॉट करने के लिए। तो इनपुट कैरेक्टरिस्टिक किसके बीच में प्लॉट होगा, इनपुट वोल्टेज VBE वर्सेस इनपुट करंट IB के बीच में होगा। और आउटपुट में क्या कांस्टेंट करना है, आउटपुट का वोल्टेज VCE कांस्टेंट रखना है। तो यहाँ पे ऑब्जर्वेशन टेबल में आपको तीन केस में
वीसी को कांस्टेंट रख के वीबीई और आईबी की वैल्यू नोट डाउन करना है। फर्स्ट केस में वीसीई जो आउटपुट वोल्टेज है उसको 2 वोल्ट पे कांस्टेंट रखना है और फिर आपको ग्राफ प्लॉट करना है वीबीई वर्सेस आईबी के बीच में। इसी तरीके से सेकंड सिनेरियो में आपको वीसीई को 2 वोल्ट से 5 वोल्ट पे बढ़ा के कांस्टेंट रखना है और फिर रीडिंग नोट डाउन करना है वीबीई और आईबी की। और यहाँ पे आपको प्रोसीजर में दिया होगा कि इनपुट कैरेक्टरिस्टिक को प्लॉट करने के लिए सबसे पहला इसने वही बोला है वीसी को कांस्टेंट रखो 2 वोल्ट पे और फिर इसके बाद आप वेरी करो इनपुट वोल्टेज वीबी को इन स्टेप ऑफ 0.1। तो 0.1 के स्टेप 0.1 वोल्ट के स्टेप में आपको वीबी इनपुट वोल्टेज वेरी करना है कहाँ से कहाँ तक के बीच में, 0 वोल्ट से लेके 1 वोल्ट के बीच में। तो 0 वोल्ट से लेके 1 वोल्ट के बीच में आपको वीबी को वेरी करना है इन अ स्टेप ऑफ 0.1 वोल्ट। तो 0.1 के स्टेप में आपको 0 वोल्ट से लेके 1 वोल्ट में वेरी करना है किसको, इनपुट वोल्टेज वीबी को। और उसके अकॉर्डिंगली आपको क्या मेजर करना है, क्या मॉनिटर करना है, बेस करंट मॉनिटर करना है। इसी तरीके से ये जो स्टेप है वापस से आप रिपीट करोगे किसके किसके लिए, वीसीई 5 वोल्ट के लिए भी, वीसीई 10 वोल्ट के लिए भी। तो आई होप आप लोग को ये जो इनपुट कैरेक्टरिस्टिक करने के लिए कहा गया है वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो फर्स्ट सिनेरियो में वीसीई को 2 वोल्ट पे कांस्टेंट रखना है और वीबीई को वेरी करना है 0.1 के स्टेप में कहां से कहां तक, 0 वोल्ट से लेके 1 वोल्ट के बीच में वेरी करना है। इसी तरीके से 5 वोल्ट करके 10 वोल्ट करके। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसके सिमुलेशन पार्ट में जाएंगे। तो वी आर गोइंग टू वर्चुअल लैब साइट। तो ये वर्चुअल लैब साइट में बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स लैब में जाएंगे। तो बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स लैब में आपको लिस्ट ऑफ एक्सपेरिमेंट में नजर आएगा बीजेटी कॉमन इमीटर कैरेक्टरिस्टिक। तो यहाँ पे आपके वर्चुअल लैब में बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स लैब में अवेलेबल है, वर्चुअल लैब साइट में बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स लैब में ये एक्सपेरिमेंट आपका अवेलेबल है बीजेटी कॉमन इमीटर कैरेक्टरिस्टिक। तो आप इस पर क्लिक करो और यहाँ पे आपको सारी चीज़ वही सब चीज़ नज़र आएगी, थियरी पार्ट जो आपको थियरी बैकग्राउंड मैंने जो समझाया है वो सारा थियरी पार्ट आपको इधर पे क्लियर होगा और भी डिटेल में यहाँ पे दिया हुआ है। तो जो मैंने थियरी आपको समझाया है वही सेम थियरी इधर पे भी आपको समझ में आएगा, नज़र आएगा। अब हम लोग को आगे बढ़ना है, किस में जाना है, सिमुलेशन पार्ट में जाना है। तो ये सिमुलेशन पार्ट में आपको बता रहा है कि कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक आप देख सकते हो। तो कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक में आपको देखना है यहाँ पे, इनपुट कैरेक्टरिस्टिक एंड आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक। तो हम लोग को बीजेटी इनपुट कैरेक्टरिस्टिक पहले प्लॉट करना है। तो हम लोग बीजेटी इनपुट कैरेक्टरिस्टिक में जाएंगे, पहले बीजेटी इनपुट कैरेक्टरिस्टिक को प्लॉट करेंगे। पहले ऑब्जर्वेशन में वही बोला है कि वी हैव टू फर्स्ट प्लॉट द बीजेटी इनपुट कैरेक्टरिस्टिक। तो इनपुट कैरेक्टरिस्टिक में सबसे पहले आउटपुट वोल्टेज वीसीई को कॉन्स्टेंट रखना है। तो यहाँ पे मैं पहले सबसे पहले आपको वो सर्किट डायग्राम दिखा दूँ जो सर्किट डायग्राम आपकी यूज होगी। सो दिस इज योर सर्किट डायग्राम, ये आपका कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन का सर्किट डायग्राम है। नाउ ये आपका ट्रांजिस्टर जो दिख रहा है आपका कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन में है, इमीटर इज कॉमन, इनपुट में बेस है, आउटपुट में कलेक्टर है। तो यहाँ पे दो मीटर आपको नजर आएगा, एक एम मीटर नजर आएगा, एक वोल्ट मीटर नजर आएगा। आउटपुट की तरफ जो एम मीटर है वो क्या मॉनिटर करेगा, कलेक्टर करंट, और जो वो आउटपुट की तरफ जो वोल्टेज है वो क्या मॉनिटर करेगा, वीसीई। तो ये वीसीई का जो वोल्टेज है वो आप किस तरीके से वेरी करोगे, किस तरीके से, ये जो बैटरी सप्लाई है ये किसके अगेंस्ट में दिया हुआ है, पैरेलल रेजिस्टर वेरिएबल पोटेंशियोमीटर की तरफ दिया हुआ है। तो हम लोग ये रियोस्टेट पोटेंशियोमीटर को वेरी करेंगे, तो इस वेरी करके हम लोग क्या करेंगे, आउटपुट वोल्टेज और आउटपुट करंट को वेरी कर पाएंगे। सिमिलरली यहाँ पे आपको इनपुट की तरफ में क्या दिया हुआ है, एक वोल्ट मीटर दिया हुआ है जो किसको मॉनिटर करके दिखाएगा, बेस टू इमीटर वोल्टेज को मॉनिटर करके दिखाएगा। उसी तरीके से इनपुट का जो करंट है बेस करंट वो यहाँ पे एक एम मीटर पे आपको मॉनिटर होके दिखाएगा। तो जो चार मीटर्स आपको चाहिए, दो एम मीटर दो वोल्ट मीटर ऑलरेडी यहाँ पे सिमुलेशन में दिया हुआ है। अब आपको जस्ट क्या करना क्या है, ये रियल स्टेट की वैल्यू वेरी करके आप क्या करोगे, ये इनपुट बेस टू इमीटर वोल्टेज और ये आउटपुट की तरफ आउटपुट कलेक्टर वोल्टेज वेरी कर पाओगे। तो किस तरीके से, सबसे पहले हमको ऑब्जर्वेशन में क्या बोला है, सबसे पहले ऑब्जर्वेशन में ये बोला है कि वीसीई को 2 वोल्ट पे कांस्टेंट रखो और फिर वीबी और आईबी को प्लॉट करो। तो हम लोग को सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, आउटपुट जो रियो स्टेट है वीसीसी की तरफ, इस बैटरी सप्लाई की तरफ, इस रियो स्टेट 2 को वेरी करके क्या कांस्टेंट रखना है, वीसीई कितने पे रखना है, 2 वोल्ट पे। तो हम लोग यहाँ से इसको वेरी करेंगे और इसको कांस्टेंट रखेंगे कितने वोल्ट पे, वी आर गोइंग टू कैप कांस्टेंट एट 2 वोल्ट।
तो यहाँ पे हम लोग इसको वेरी करके 2 वोल्ट पे कांस्टेंट रख दिए। नाउ VCE आपका कितना हो गया, 2 वोल्ट। यहाँ पे ये मीटर में दिखा रहा है आपको, वोल्ट मीटर में VCE कितने पे, 2 वोल्ट पे, ठीक है। तो रियोस्टेट 2 को वेरी करके हम लोग ने क्या किए, यहाँ से हमने क्या किए, VCE को 2 वोल्ट पे कॉन्स्टेंट किया। अब हमको क्या करना है, अब हमको रियोस्टेट 1 को वेरी करके क्या चेंजेस करना है, VBE को चेंजेस करना है, वेरी करना है, और अकॉर्डिंगली बेस करंट को नोट डाउन करना है। तो अब कितने के स्टेप में बोला गया अपने को वेरी करने के लिए, 0.1 के वोल्ट के स्टेप में वेरी करने के लिए कहा गया है। तो हम लोग पहले शुरुआत करेंगे 0.1 वोल्ट करेंगे। तो 0.1 वोल्ट पे क्या करंट आता है वो आपको रीडिंग नोट डाउन करना है। तो 0.1 वोल्ट करेंगे, ये आपका 0.1 वोल्ट हो गया। ये 0.1 वोल्ट पे आपका बेस करंट कितना है, 2.307 माइक्रो एम्पियर। यहाँ पे आपको ग्राफ नज़र आएगा, टेबल नज़र आएगा बाजू में, इधर पे लेफ्ट में टेबल भी है। तो ये जो टेबल है ये बेस टू इमीटर वोल्टेज VBE और ये बेस करंट माइक्रो एम्पियर, इसकी यूनिट किस में, माइक्रो एम्पियर में, और ये बेस टू इमीटर वोल्टेज VB किस में, वोल्टेज में। चाहे तो आप ये रीडिंग को अभी क्या करना, अपने टेबल में ऐड कर लो। तो ऐड टू टेबल करोगे तो ऐड टू टेबल में आपके टेबल में ये ऐड हो गया, VCE कितने वोल्ट पे, 2 वोल्ट पे है, बेस टू इमीटर वोल्टेज कितने पे, 0.1 पे, अकॉर्डिंगली उसके हिसाब से आपका बेस करंट कितना फ्लो हो रहा है, 2.307 माइक्रो एम्पियर। सिमिलरली आपको फिर इसी तरीके से वेरी करना है, 0.1 के बाद आपको कितने पे लेके जाना है उसको, 0.2 पे लेके जाना है। तो आप वेरी करो यहाँ से रियोस्टेट, सॉरी मैंने किसको वेरी कर दिया, रियोस्टेट 1 को वेरी कर दिया। इसको आप वापस से रखो, इसको कितने पे रखना था, 2 वोल्ट पे रखना था, 2 वोल्ट पे रखो। हाँ, रियोस्टेट 1 पे वेरी करना है आपको, क्या चीज़ करना है अभी, 0.1 से इसको कितने पे लेके आना है, 0.2 पे लेके आना है। तो यहाँ से आप इसको वेरी करो, 0.2 पे लेके आओ, यह आ गया आपका 0.2। नाउ अकॉर्डिंगली 0.2 वोल्ट पे आपका कितना करंट फ्लो हो रहा है, बेस करंट कितना फ्लो हो रहा है, 2.66। तो जैसे जैसे आप इनपुट वोल्टेज VBE को इंक्रीज करोगे, वैसे वैसे आपका क्या होगा, बेस करंट आपका क्या होता जाएगा, इंक्रीज होता जाएगा। तो यहाँ पे आप इसको ऐड टू टेबल में कर लो, टेबल में ये सारी रीडिंग को लेते जाओ, क्योंकि आपको प्रोसीजर ऐसे ही बोला गया है। फिर इसी तरीके से आप वेरी करो, 0.3 पे लेके आओ, 0.3 पे क्या हो रहा है, नोट डाउन करो, फिर आगे बढ़ाओ इसको, 0.4 करो। तो हम लोग को जो स्टेप में वेरी करने के लिए बोला गया है वो स्टेप में हम लोग को वेरी करना है, 0.1 के स्टेप में वेरी करना है हम लोग को, 0.1 के स्टेप में वेरी करके रीडिंग को नोट डाउन करते जाना है। तो यहाँ तक आपके टेबल में देखो ये सब रीडिंग नोट डाउन होते जा रही है, 0.1 पे क्या हुआ, 0.2 पे क्या हुआ, 0.3 पे क्या आया, 0.4 पे क्या आया। तो ये बहुत अच्छा आपका सिमुलेशन है, जो जैसा आपको प्रैक्टिकल चाहिए वैसा सिमुलेशन में आपको यहाँ पे पूरा एग्जैक्टली टेबल के साथ में बिल्कुल ग्राफ के साथ में भी आपको मिलेगा। 0.5 पे ऐड टू दी टेबल, 0.6 पे, 0.6 पे। तो इसी तरीके से हम लोग अपनी हर 0.1 के स्टेप में वेरी करते रहेंगे। तो 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, 0.91। तो हम लोग को जैसा ऑब्जर्वेशन में कहा गया था कि हम लोग को क्या करना है, VBE को वेरी करना है 0 से 1 वोल्ट के बीच में इन स्टेप ऑफ 0.1। तो 0.1 वोल्ट के हिसाब से आपको वेरी करना था, तो यहाँ पे हम लोग ने वेरी किए। तो VCE को 2 वोल्ट पे कांस्टेंट रख के हमने VBE को वेरी किया, और ये आपके सामने ये पूरी वैल्यू है 0.1 से लेके 1 वोल्ट के बीच में बेस करंट माइक्रो एम्पियर में जो रीडिंग आई। अब ये चीज़ को आप प्लॉट भी कर सकते हो, आप प्लॉट करोगे तो यू विल गेट द ग्राफ ऑल्सो। तो ये आपका ग्राफ भी प्लॉट हो गया, क्या चीज़ का, ये VCE 2 वोल्ट पे कांस्टेंट रख के आपका क्या मॉनिटर हो रहा है, 0.1 से लेके 1 वोल्ट के बीच में आपका बेस करंट क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो लीनियरली इंक्रीज हो रहा है, जैसे जैसे आप क्या कर रहे हो, VBE को वेरी कर रहे हो, इंक्रीज कर रहे हो, आपका बेस करंट भी क्या हो रहा है, वेरी हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। इसकी वैल्यू क्या होती जा रही है, इंक्रीज होती जा रहा है। जैसा कि हम लोग को पता है कि ये जो आपका इनपुट जो है वो फॉल्ट बायस होता है, तो इनपुट फॉल्ट बायस होता है तो मतलब फॉल्ट बायस पीएन जंक्शन डायोड के जैसा काम करता है। तो फॉल्ट बायस पीएन जंक्शन डायोड के जैसा ही ये कंडक्ट हो रहा है, आपका क्या हो रहा है, इनिशियली आपका करंट कंडक्शन बहुत कम होगा, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे जब वो कटिंग वोल्टेज रीच होता है तो फिर आपका करंट कंडक्शन होना चालू होता है, फिर आपका सडनली फिर क्या होगा, रैपिडली आपका करंट इंक्रीज होना चालू होगा। तो यहाँ 0.7 के बाद से फिर वो करंट की वैल्यू रैपिडली इंक्रीज होना चालू होगी। फिलहाल अभी हम लोग को यहाँ पे ये मॉनिटर करना था कि
2 वोल्ट वीसी कांस्टेंट रख के कैप्ट करके आपका ये जो था वो कितने के हिसाब से वेरी हो रहा है। अब यही चीज़ हम लोग क्या करना है, वीसी को बढ़ाना है, इंक्रीज करना है, कितने पे लेके आना है, अभी 5 वोल्ट पे लेके आना है। तो ये चीज़ को आप खाली ध्यान में रखो, ऑब्जर्व करके रखो कि क्या रीडिंग अभी आपको ऑब्जर्व हो रही है, क्या अमाउंट का बेस करंट अभी आपको मिल रहा है, क्या एग्जैक्टली सेम ही रहेगा वीसी को बढ़ा के भी 2 वोल्ट के बाद अगर 5 वोल्ट करेंगे तो 5 वोल्ट पे भी क्या यही सब रीडिंग रहने वाली है, 0.1 पे, 0.2 पे, 0.3 पे, 0.7 पे, 1 पे, क्या हम लोग को ये सेम एग्जैक्टली रीडिंग मॉनिटर होगा। जैसे कि 1 वोल्ट पे आपको कितना मिल रहा है, 8.345। तो अभी हम लोग क्या करना है, रियल एस्टेट 2 से ये वीसी को अभी 2 वोल्ट से कितने पे वेरी करना है, 5 वोल्ट पे करना है। तो अभी हम लोग यहाँ पे इसको 5 वोल्ट पे लेके आ जाएंगे। अब हमने वीसी को 5 वोल्ट कर दिया है, अब दोबारा से आपको क्या करना है, आप सेम चीज़ को मॉनिटर करो, ऑब्जर्व करो कि आपको एग्जैक्टली वही सेम चीज़ मिल रही है। तो अभी आप यहाँ पे भी वही ऑब्जर्व कर सकते हो, तो यू आर गेटिंग द सेम थिंग, कोई इधर पे इफेक्ट नहीं नज़र आया आप लोग को, जैसा था आपका वैसा ही सेम चीज़ आपको इधर पे ऑब्जर्व हो रही है। तो वीसी को कांस्टेंट रख के आपका वीबीई और आईबी सेम अमाउंट का आपको इधर पे नज़र आएगा, नो इफेक्ट ऑन द इनपुट बेस वोल्टेज एंड बेस करंट। तो जो वैल्यू थी आपकी वही वैल्यू के हिसाब से आपका रीडिंग आ रहा है। आप चाहे तो दोबारा इसको वेरी करके देख सकते हो, मॉनिटर कर सकते हो। मैं दोबारा से अगर फॉर एग्जांपल 0.1 करता हूँ तो 0.1 पे क्या मुझे वही सेम रीडिंग मिल रही है, 2.307। ओके, आगे बढ़ा रहा हूँ तो जितना था हम लोग का जो रीडिंग वही सेम रीडिंग आ रहा है, यानी वीसी को वेरी करके देर इज नो चेंज इन द इनपुट सेक्शन ऑफ दिस कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन। लास्ट हम लोग का कितना है इसमें, 1 वोल्ट है, तो 1 वोल्ट पे लेके आता हूँ। 1 वोल्ट पे आपको क्या नज़र आएगा, वही वैल्यू नज़र आएगी, 8.345। तो कोई चेंजेस इसमें इफेक्ट नहीं आया। अगर सेम चीज़ में इधर 5 वोल्ट के बदले में अभी यहाँ पे कितना रीडिंग में बोला गया है, 5 वोल्ट के बदले में 10 वोल्ट भी करने को कहा गया है, तो 10 वोल्ट करके भी आपको क्या वही सेम चीज़ ऑब्जर्व हो रही है। तो देर इज़ नो इफेक्ट यहाँ पे हम लोग को दिख रहा है, कोई इधर पे रीडिंग में कोई चेंजेस नहीं आ रहा है। मैं यहाँ से वी सी को वेरी कर रहा हूँ तो देर इज़ नो इफेक्ट, कोई इफेक्ट नहीं है। तो यू आर गेटिंग द सेम थिंग। तो इस तरीके से आप यहाँ पे लिख सकते हो, आपको वीसी का कोई इफेक्ट इधर पे इनपुट की तरफ कैरेक्टरिस्टिक में नज़र नहीं आ रहा है, तो आउटपुट वोल्टेज का कोई इफेक्ट इधर पे आपको नज़र नहीं आ रहा है। हालांकि मैंने थियरी पार्ट में आप लोगों को मैंने क्या एक्सप्लेनेशन दिया था, एक्सप्लेनेशन में मैंने ये दिया था कि दो तरीके का, एक अर्ली इफेक्ट का कॉन्सेप्ट मैंने समझाया था आप लोग को। अर्ली इफेक्ट के कॉन्सेप्ट की वजह से क्या बताया था मैंने कि बेस करंट जो वैल्यू है वो क्या होती जाएगी, स्लो डाउन होती जाएगी। वीसी 0.5 वोल्ट, वीसी 1 वोल्ट, तो जिस तरीके से वीसी को आप इंक्रीज करोगे, तो आपको मैंने ये पे यहाँ पे वही चीज़ समझाया था कि एज वीसी इंक्रीज बेस करंट विथ स्लो डाउन ड्यू टू अर्ली इफेक्ट फिनोमेना। तो मैंने ये चीज़ आप लोगों को कॉन्सेप्ट वहाँ पे समझाया था कि अगर हम लोग वीसी की वैल्यू को इंक्रीज करते तो बेस करंट की वैल्यू क्या होती जाएगी, स्लो डाउन होती जाएगी ड्यू टू अर्ली इफेक्ट फिनोमिनन। ये मे भी आपको इधर पे इसलिए अभी यहाँ पे ऑब्जर्व नहीं हो रहा है, इधर पे इसलिए नहीं दिखा रहा क्योंकि हम लोग का जो वोल्टेज जो वेरिएशन है वो काफ़ी कम वेरिएशन पे किया, हम लोग ने 0.1 से 1 वोल्ट में किया, तो इसलिए आपको इधर पे कुछ इफेक्ट यहाँ पे कुछ इतना यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, दिखा नहीं रहा है। और वीसी की वैल्यू भी हम लोगों ने डायरेक्टली कहाँ से स्टार्ट किया, 2 वोल्ट, 5 वोल्ट, 7 वोल्ट। तो ये जो एक्चुअल जो आपका ऑपरेशन जो यहाँ पे समझा रहे हैं कि यहाँ पे ये चीज़ मालूम पड़ी है कि अगर हम लोग आउटपुट का वोल्टेज वेरी करते हैं तो इनपुट की तरफ इनपुट कैरेक्टरिस्टिक में यहाँ पे कुछ इसमें इफेक्ट नज़र नहीं आ रहा है बेस करंट और VBE वोल्टेज पे, देर इज़ नो इफेक्ट। तो ये आपका इनपुट कैरेक्टरिस्टिक था जो आपको जिस तरीके से रीडिंग को करने के लिए बोला गया, प्लॉट करने के लिए बोला गया, वो इस तरीके से आपको इधर पे प्लॉट करना था। हालांकि मैंने थियरी पार्ट पे मैंने आप लोग को ये समझाया था कि समथिंग तो चेंजेस होगा, नहीं तो फिर ये ऑब्जर्वेशन टेबल में आपको अलग अलग ऑब्जर्वेशन टेबल क्यों देता, VC 2 वोल्ट, VC 5 वोल्ट, VC 10 वोल्ट पे क्यों देता। तो मैंने यहाँ पे आप लोग को थियरी पार्ट में यही चीज़ एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है कि अगर हम VC को इंक्रीज करते तो बेस करंट की जो वैल्यू है वो क्या होती जाती, कम होती जाती, स्लो डाउन होती जाती। यानी जितना बेस करंट की वैल्यू यहाँ पे ज़्यादा मिल रहा था वो दूसरे एस्पेक्ट में, दूसरे सिनेरियो में आपको उसकी वैल्यू कम होते हुए दिखाई देगी, स्लो डाउन होते हुए दिखाई देगी, बिकॉज ऑफ अर्ली इफेक्ट फिनोमेना। यही पार्ट मैंने आपको थियरी पार्ट में मैंने एक्सप्लेनेशन में दिया था, थियरी पार्ट में मैंने यही चीज़ आपको कॉन्सेप्ट समझाया था।
कि आप जिस तरीके से वीसी को बढ़ाते जाओगे, इंक्रीज करते जाओगे, तो क्या होगा, बेस करंट की वैल्यू क्या होती जाएगी, स्लो डाउन होती जाएगी, तो यानी क्या होती जाएगी, घटते जाएगी। तो एक्चुअल में आपका यही चीज़ है, बट आई डोंट नो यहाँ पे इनके सिमुलेशन में वो चीज़ को कुछ इधर पे क्लियर करके नहीं दिखाया, कुछ इधर पे एक्सप्लेनेशन यहाँ पे प्रॉपरली यहाँ पे शो नहीं किया है। हम लोग ने यहाँ पे स्टेप बाय प्रोसीजर के हिसाब से किए, हम लोग यहाँ पे वीसी को वेरी कर रहे, बट देर इज नो शोइंग एनी चेंजेस इन द बेस करंट एंड वीबी। ओके, नो प्रॉब्लम। फिर इसके बाद आपका इसमें आपको दूसरा एक्सपेक्ट करना था क्या करना है, इसी के बाद आपको दूसरा यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक जो प्लॉट करना है वो किसका प्लॉट करना है, आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक। तो आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक में क्या बोला है, यहाँ पे आपको इनपुट का बेस करंट कांस्टेंट रखना है और ग्राफ प्लॉट करना है आउटपुट वोल्टेज वीसीई वर्सेस आईसी, और कितने के स्टेप में वेरी करने के लिए बोला गया है, वो चीज़ को भी ऑब्जर्व कर लेते हैं। यहाँ पे वही बोला है, सेट आईबी पहले 10 माइक्रो एम्पियर पे सेट करो और वीसी सी से आप आउटपुट वोल्टेज वीसी को वेरी करो इन स्टेप ऑफ 1 वोल्ट, 1 वोल्ट के स्टेप में वेरी करो 0 से 10 वोल्ट के बीच में। तो 0 से 10 वोल्ट के बीच में वीसी को वेरी करना है इन स्टेप ऑफ 1 1 वोल्ट, 1 1 वोल्ट के स्टेप में हम लोग को 0 से 10 वोल्ट के बीच में वेरी करना है। सबसे पहले जो शुरुआत करना है वो कहाँ से शुरुआत करना है, आईबी को कांस्टेंट रखना है कितने पे, 10 माइक्रो एम्पियर पे। तो हम लोग को इसके लिए पहले कहाँ पे जाना पड़ेगा, आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक में जाना पड़ेगा। ये आपका बीजीटी इनपुट कैरेक्टरिस्टिक का था जिसका हम लोग ने ग्राफ भी प्लॉट कर लिया। अब हम लोग जाते हैं दूसरे एक्सपेक्ट में, दूसरे सिनेरियो में। अब हम लोग को प्लॉट करना है, क्या प्लॉट करना है, आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक। तो बीजीटी आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक अलग से दिया हुआ है उसका सिमुलेशन, तो ये आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक का है, आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक के अलग से सिमुलेशन पार्ट दिया हुआ है। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, बेस करंट को कांस्टेंट करना है। तो बेस करंट को कांस्टेंट करने के लिए आपको ये इनपुट रियोस्टेट 1 को वेरी करना पड़ेगा, तो आप यहाँ से इसको वेरी करो। आपको बेस करंट को कितने पे रखना है, सबसे पहले 10 माइक्रो एम्पियर, तो 10 माइक्रो एम्पियर के हिसाब से उसको कांस्टेंट करो। तो यहाँ पे ये आईबी 10.29 दिख रहा है आपको, तो 1 ओम पे ही पहले ही आपका कितना है यहाँ पे 10 माइक्रो एम्पियर का है। ओके, तो 10 माइक्रो एम्पियर पे आपको क्या रीडिंग मिलती है, क्या ऑब्जर्वेशन है, वो चीज़ आपको इधर पे मॉनिटर करना है। और वीसी को वेरी करने के लिए कितने के स्टेप में बोला गया है, आपने बेस करंट को 10 माइक्रो एम्पियर पे कांस्टेंट किया, वीसी को वेरी करना है कहाँ से कहाँ तक का, 1 वोल्ट से लेकर 10 वोल्ट के बीच में वेरी करना है इन स्टेप ऑफ 1 1 वोल्ट करके। तो पहले आप वीसी को 1 वोल्ट पे लेके आओ, ये आपका वीसी 1 वोल्ट हो गया। तो वीसी 1 वोल्ट पे आपका आईसी कितना मिल रहा है, 25.14 मिली एम्पियर। इसको टेबल में वैल्यू को ले लो, आप टेबल में पुट कर लो। तो यहाँ पे आपका बेस करंट अभी कितना है, 10.29 माइक्रो एम्पियर, विच इज अप्रोक्सीमेटली 10 माइक्रो एम्पियर। और वी सी को वेरी करना है 1 1 वोल्ट के स्टेप पे, तो 1 वोल्ट पे आपका कितना आया, आपका आया 25.14 मिली एम्पियर। ना उसी तरीके से आपको अभी वी सी को अगेन वेरी करना है, बढ़ाना है। अब आपको कितने पे लेके आना है, 2 वोल्ट पे। अब वी सी आपका 2 वोल्ट हो गया, एड टू दी टेबल। तो आपको क्या चेंजेस ऑब्जर्व हो रहा है, जब आप वीसी को इंक्रीज कर रहे हो तो करंट आपको यहाँ पे इंक्रीज होता हुआ दिखाई दे रहा है। फिर इसी तरीके से अब मैं डायरेक्टली इधर पे और आगे बढ़ाता हूँ, डायरेक्टली रैपिड करता हूँ, मैं पूरा स्टेप नहीं करता हूँ। 5 वोल्ट पे किया, 5 वोल्ट पे जो आया वो वैल्यू दिखाया आपको। फिर इसके बाद डायरेक्टली मैं लेके आता हूँ 10 वोल्ट पे, 10 वोल्ट पे जो वैल्यू आया, तो व्हाट यू आर ऑब्जर्विंग। फिर इसके बाद आफ्टर सर्टेन टाइम क्या हो जाता है, आपका करंट क्या हो जाता है, कांस्टेंट हो जाता है। वही चीज़ मैं आपको यहाँ पे शो कर रहा था, अगर आप इसका ग्राफ प्लॉट करोगे तो आपको ग्राफ प्लॉट में आपको वही सेम चीज़ नज़र आएगी। इनिशियली पहले क्या होगा, आपका क्या होगा, इंक्रीज होगा, लीनियरली इंक्रीज होगा, फिर आफ्टर पॉइंट में क्या हो जाएगा, आपका करंट कॉन्स्टेंट हो जाएगा। तो जो थियरी में हम लोग ने पढ़े आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक, आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक में यही चीज़ हम लोग ने पढ़े। अभी फिलहाल अपना बेस करंट कितने पे, 10 माइक्रो एम्पियर पे कॉन्स्टेंट रखा गया है। तो इनिशियली आपका करंट क्या होगा, इंक्रीज होगा आफ्टर दैट पॉइंट, फिर उसके बाद में क्या हो जाएगा, आपका करंट कॉन्स्टेंट हो जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ हम लोग को सीनरी ये प्रैक्टिकल में ऑब्जर्व हो रहा है। तो यहाँ पे स्टार्टिंग में इंक्रीज होगा, जब तक का वो वोल्टेज नहीं आता है, 13 वोल्टेज तक नहीं आता है, तो वहाँ तक का आपका क्या होगा, इंक्रीज होगा। इंक्रीज होने के बाद में फिर इसके बाद में क्या हो जाएगा, कॉन्स्टेंट होना चालू हो जाएगा। तो ये सेम चीज़ आपको इधर पे भी ऑब्जर्व हो रही है, इनिशियली आपका क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है आफ्टर डेड पॉइंट, उसके बाद आपका बेस कलेक्टर करंट क्या हो जाएगा, कॉन्स्टेंट हो जाएगा। अब जब जो भी आप वेरी करोगे, डीसी को वेरी करोगे, तो बेस करंट विल रिमेन कॉन्स्टेंट। तो ये कितने पे था आपका बेस करंट, 10 माइक्रो एम्पियर पे। तो बेस करंट 10 माइक्रो एम्पियर पे आपको जो करंट मिल रहा है वीसी 10 वोल्ट पे कितना मिल रहा है, 13.01।
अब यही चीज़ अगर हम लोग इसको वेरी करेंगे, सेकेंड सिनेरियो में क्या बोला गया है, यहाँ पे आपको कितने पे रखने के लिए बोला गया है, 10 माइक्रो एम्पियर के बाद कितने पे रखने बोला है, 20 माइक्रो एम्पियर, तो 20 माइक्रो एम्पियर पे क्या हम लोगों को करंट की वैल्यू ज़्यादा मिलती है कि नहीं मिलती है, ये चीज़ को ऑब्जर्व करना है। तो आपको 1 वोल्ट पे कितना मिला है, 25 मिली एम्पियर, 10 वोल्ट पे कितना मिला है, 33 मिली एम्पियर। तो यही सेम चीज़ अगर मैं वेरी कर देता हूँ, अभी फॉर एग्जांपल मैं इसको रियल स्टेट टू को वापस से अपने कितने वोल्ट पे लेके आ जाता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं इसको वापस से 1 वोल्ट पे लेके आ जाता हूँ, मैं रियल स्टेट टू से वीसी को 1 वोल्ट पे लेके आ जाता हूँ, वन वोल्ट पे रख दिया मैंने। अब मुझे क्या ऑब्जर्व करना है, पहले बेस करंट को बढ़ाना है, 10 माइक्रो एम्पियर से कितना करना है, 20 माइक्रो एम्पियर करना है। ये बेस करंट 10.29 माइक्रो एम्पियर है, अब इसको 20 माइक्रो एम्पियर पे लेके आना है। ठीक है, नॉट एग्जैक्टली 20 बट 20.43 माइक्रो एम्पियर है, तो बेस करंट आपका अभी 20 माइक्रो एम्पियर अप्रोक्सीमेटली मैंने कैप्ट किया है। अब देखो आपका वीसी 1 वोल्ट पे कितना है, सेम उतना ही है 25.14, और फिर इसके बाद आप वेरी करेंगे वीसी को रियो एस्टेट टू का चेंज करके 10 पे कितना मिलता है, इसको भी टेबल पे ले लो, ऐड टू द टेबल। अब मैं डायरेक्टली यहाँ पे वेरी करता हूँ, प्लीज़ पे अटेंशन। अब देखो वी सी को मैंने 10 वोल्ट पे किया है, तो 10 वोल्ट पे अभी मुझे कितना मिल रहा है, अगर मैं वही चीज़ अगर फॉर एग्जांपल इसको 5 वोल्ट करता, पहले 5 वोल्ट पे कितना मिला वो देखते हैं, धीरे धीरे आपको चेंजेस समझ में आएगा। यहाँ पे 1 वोल्ट पे सेम रीडिंग आई, 2 वोल्ट पे देखते हैं, पहले 2 वोल्ट पे कितना आया, टू वोल्ट पे कितना आया, ऐड टू द टेबल। नाउ प्लीज पे अटेंशन, अब चेंजेस आपको ऑब्जर्व होंगे। अभी मैंने बेस करंट 20 माइक्रो एम्पियर का कर दिया है, तो पहले 1 वोल्ट पे 25.14 था, वो सेम था, लेकिन टू वोल्ट पे अभी आपको करंट की वैल्यू कितनी मिल रही है, 89। तो सी द इंक्रीज इन चेंज इन द इंक्रीज इन द कलेक्टर करंट। तो यही होता है, अगर आप बेस करंट को इंक्रीज करोगे तो आउटपुट का क्या होगा, कलेक्टर करंट क्या होगा, वेरी होगा, चेंज होगा। तो यही सेम चीज़ यहाँ पे आपको ऑब्जर्व हो रही है, यहाँ पे मालूम पड़ रहा है 2 वोल्ट के बाद आप इसको यही सेम चीज़ को 5 वोल्ट पे लेके आओ। यहाँ पे 5 वोल्ट पे कितना था, 33 मिली एम्पियर था, अब यहाँ पे 5 वोल्ट पे कितना है, 92.32। फिर इसी तरीके से आप और इंक्रीज करो, वेरी करो, 5 के बाद 7 भी कर लो। अब आपको कांस्टेंट नज़र आएगा आफ्टर डेट पॉइंट, फिर इसके बाद में वैल्यू कितनी हो जाएगी, कांस्टेंट। तो 7 वोल्ट पे 92, इस तरीके से आपको कांस्टेंट नज़र आएगा। अब आपका कांस्टेंट हो चुका है, 10 वोल्ट भी करूँगा तो आपको कांस्टेंट नज़र आएगा। तो आफ्टर डेट पॉइंट वो आपका कांस्टेंट हो गया। अब मैं प्लॉट करूँगा ग्राफ तो आपको नज़र आएगा। तो पहला वाला जो ग्राफ जो आपका था वो किसके लिए था, आई वी आपके कौन से वैल्यू के लिए था, 10 माइक्रो एम्पियर के लिए था। सेकंड जो आपको ग्राफ प्लॉट नज़र होता हुआ दिखाई दे रहा है, ये कितने के लिए, 20 माइक्रो एम्पियर के लिए। तो ये जो ग्राफ भी आपको वैसे वेरी होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसी तरीके से जो लास्ट जो चीज़ आपको इधर पे करने के लिए कहा गया है, वो आई बी को कितने पर रखना है, 30 माइक्रो एम्पियर को। तो सेम उसी तरीके से आपको चेंजेस और ऑब्जर्व होंगे। अब आई बी को 30 माइक्रो एम्पियर पर जब आप रखोगे तो वही हिसाब से अकॉर्डिंगली आपको और करंट की वैल्यू ज़्यादा दिखाई देगी। जैसे यहाँ पे 10 माइक्रो एम्पियर पे पहले रख के 33 था, आप 20 माइक्रो एम्पियर पर रखे 10 वोल्ट पे आपको कितना मिल रहा है, 92। उसी तरीके से आप 30 माइक्रो एम्पियर को कांस्टेंट रखोगे तो आपको वैल्यू और इंक्रीज मिलती हुई नजर आएगी। तो सबसे पहले आप क्या करो, इधर पे इसकी वैल्यू को रियल एस्टेट 2 को कम कर दो, और यहाँ से आप इधर पे बढ़ाओ 20 माइक्रो एम्पियर का कितने पे लेके आओ, उसको 30 माइक्रो एम्पियर तक लेके आओ। थर्टी पॉइंट फोर सेवन अप्रोक्सीमेटली आपका 30 माइक्रो एम्पियर इनपुट बेस करंट है।
और इसी तरीके से वही स्टेप में वेरी करो, 1 वोल्ट से वेरी करो वीसी को, वीसी का 1 वोल्ट पे पहले लो। ओके 1 वोल्ट पे आपका अभी देखो कलेक्टर करंट कितने पे मिल रहा है, प्लीज पे अटेंशन, ऐड टू द टेबल। आपका अभी देखो 1 वोल्ट पे ही कितना वोल्ट आ गया, अभी इधर पे 1 वोल्ट पे कितना करंट आ गया, 128 mA। इसी तरीके से और वेरी करेंगे हम लोग, वीसी को वेरी करना है रियोस्टेट 2 को, 1 वोल्ट के बाद आपको कितने पे लेके आना है उसको, 2 वोल्ट। टू वोल्ट पे कितना आपका मिली एम्पियर मिल रहा है अभी, 162। पहले इंक्रीज होगा फिर उसके बाद में कांस्टेंट होगा। डायरेक्टली 5 वोल्ट पे लेके आता हूँ अभी, फाइव वोल्ट पे अभी कितना आ गया, 168। धीरे धीरे स्लो डाउन हो रहा है, कांस्टेंट हो जाएगा अभी। सेवन वोल्ट नाउ, 7 वोल्ट पे देखो अभी ये कांस्टेंट नजर आ रहा है आपको, 5 वोल्ट के बाद 7 वोल्ट पे 168.2। अब 10 वोल्ट पे भी लेके आ जाऊंगा तो यू विल गेट सेम वैल्यू 168.2। तो ये टेबल में मैंने वैल्यू को ले लिया, 7 वोल्ट के बाद 10 वोल्ट को भी ले लिया, नाउ इट इज कांस्टेंट। ग्राफ में प्लॉट ले लो, ग्राफ में प्लॉट आ गया आपका, ठीक है बात समझ में आ रही है आप लोगों को इधर पे। तो ये ग्राफ में भी आपको चेंजेस नजर आएगा, 10 माइक्रो एम्पियर का है, 20 माइक्रो एम्पियर का है, 30 माइक्रो एम्पियर का है। तो फर्स्ट जो ग्राफ है ये आपका 10 माइक्रो एम्पियर के हिसाब से, सेकंड ये जो लाइन जो है आपकी वो कितने माइक्रो एम्पियर के हिसाब से, 20, और ये जो थर्ड वाली जो है वो आपके कितने के एम्पियर के हिसाब से, बेस करंट 30। तो जब जब आप इनपुट बेस करंट को इंक्रीज करोगे यू विल गेट इंक्रीज इन द कलेक्टर करंट। इनिशियली पहले इंक्रीज होगा, फिर आफ्टर दैट टाइम सर्टेन टाइम फिर आपका क्या हो जाएगा, आफ्टर सर्टेन वोल्ट, जैसे कि आपको दिख रहा है कि 2 वोल्ट के रेंज में आपका क्या हो जाता है फिर, इसके बाद कॉन्स्टेंट हो जाता है नियर अबाउट टू द 2 वोल्ट रेंज, उसके बाद क्या हो जाता है, कॉन्स्टेंट हो जाता है। तो यही थियरी में भी हम लोग ने यही सेम कैरेक्टरिस्टिक को अंडरस्टैंड किए थे। तो इनिशियली जब आपका बेस करंट ज़ीरो रहेगा तो कोई भी कलेक्टर करंट फ्लो नहीं होगा, तो वो जो थोड़ा बहुत जो माइनर जो करंट फ्लो होगा वो लीकेज करंट फ्लो होता है, और फिर इसके बाद जब आप बेस करंट देते हो तो फिर करंट कंडक्शन चालू हो जाता है, आईसी कलेक्टर करंट आपको मिलना चालू हो जाता है। तो ये सेम चीज़ आपको इधर पर नज़र आ रही है, आप लोगों को समझ में आ रहा है, आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है, यू आर अंडरस्टैंडिंग, क्लियर हो रहा है, समझ में आ रहा है आपको। तो ये पूरा सिमुलेशन आपको इस दर पे पूरा दिया हुआ है, आप इस तरीके से यहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हो, अंडरस्टैंड कर सकते हो, पूरी रीडिंग भी आप टेबल में पूरा लेके आ सकते हो, उसका ग्राफ भी प्लॉट कर सकते हो। तो जो हम लोग ने थियरी पार्ट में हम लोग ने पढ़े थे वो सेम चीज़ आपको इधर पे विजुअलाइज होगी, रियलाइज होगा, आपको समझ में आएगा इधर पे पूरा। तो आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक तो हम लोग को क्लियर कट समझ में आ रहा है, थोड़ा सा इनपुट कैरेक्टरिस्टिक हम लोग को यहाँ पे इस सिमुलेशन पार्ट में समझ में नहीं आया, क्लियर नहीं हो पाया, क्योंकि जो थियरी में हम लोगों ने पढ़े थे वो बेस करंट का क्या कॉन्सेप्ट पढ़े थे, अर्ली इफेक्ट की वजह से बेस करंट की वैल्यू स्लो डाउन होते जाएगी जब जब आप वीसी को अप्लाई करते जाओगे, इंक्रीज करते जाओगे। मे भी यहाँ पे सिमुलेशन में आपको वो चीज़ एकदम एग्जैक्टली क्लियर नहीं हो रही, यहाँ पे आपको इस तरीके से शो हुआ है कि आउटपुट का वोल्टेज वेरी करके देर इज नो चेंज इन द इनपुट वोल्टेज एंड इनपुट करंट, ऐसा यहाँ पे ये सिमुलेशन में हमको ऑब्जर्व हुआ है इनपुट कैरेक्टरिस्टिक में। बट आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ सीई कॉन्फ़िगरेशन में हमको क्लियर कट ये चीज़ ऑब्जर्व हुई है, ये चीज़ हम लोग को अंडरस्टैंड हुई है विद द हेल्प ऑफ दिस टेबल ऑल्सो, विद द हेल्प ऑफ द ग्राफ ऑल्सो, दोनों चीज़ हम लोग को यहाँ पे वेरीफाई हुई है कि जब हम यहाँ पे बेस करंट को इंक्रीज कर रहे हैं, वेरी कर रहे हैं, तो वी आर गेटिंग इंक्रीज इन द आउटपुट कलेक्टर करंट। तो आउटपुट कलेक्टर करंट को करंट में हमको इंक्रीज मिल रहा है, वही वोल्टेज को वेरी कर रहे हैं, वोल्टेज आउटपुट वोल्टेज वही स्टेप में वेरी कर रहे हैं, 1 वोल्ट 2 वोल्ट 5 वोल्ट, बट द वैल्यू इज मच हायर एज कम्पेयर टू द प्रीवियस वन, इट इज बिकॉज ऑफ द इनपुट बेस करंट। तो जैसा कि आपको पता है इनपुट में बेस करंट आप इंक्रीज करोगे तो आउटपुट का कलेक्टर करंट क्या होगा, इंक्रीज होगा, बिकॉज क्या होता है इस कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन में, बीटा होता है, करंट गेन होता है, करंट गेन क्या करता है, एम्पलीफाई करता है आउटपुट के करंट को, तो आउटपुट के करंट को करंट गेन क्या करता है, उतने के टाइम से मल्टीप्लाई करता है, एम्पलीफाई करता है। ये सेम चीज़ हम लोग ने अपने थियरी पार्ट में पढ़े हैं, अंडरस्टैंड किए हैं, बिकॉज ऑफ दिस बीटा आपका क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है, और आपका आउटपुट का कलेक्टर करंट क्या होता है, इंक्रीज होता है। आई होप आप लोग को ये सारी चीज़ क्लियर हुई होगी। खाली एक लास्ट चीज़ आप इधर पे अगर ऑब्जर्व करना चाहो कि अगर बेस करंट को आप जीरो कर दोगे तो आपको क्या करंट फ्लो मिलेगा,
तो जब बेस करंट को आप जीरो करोगे तो आपको क्या चीज मिलेगी, क्या ऑब्जर्व होगा, वो अंडरस्टैंड करना है, वो आपको क्लियर करना है। तो अगर मैं रियल एस्टेट को वन करता हूँ, अभी आपका बेस करंट कितने पे, इधर पे स्टिल सम वो मिनिमम 10 माइक्रो एम्पियर से ही स्टार्ट कर रहा है। तो वो जब मिनिमम 10 माइक्रो एम्पियर है तो जाहिर सी बात है यहाँ पे तो करंट आपको मिलेगा ही। अगर ये बेस करंट आपका एकदम जीरो होता तो हम लोग को ऑब्जर्व करना था कि क्या कलेक्टर करंट फ्लो होता है। तो अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे बेस करंट की वैल्यू जीरो नहीं है, इट इज मिनिमम स्टार्टिंग फ्रॉम 10 माइक्रो एम्पियर ओनली। तो अगर ये मिनिमम 0 माइक्रो एम्पियर होता तो आपको लीकेज करंट ही खाली मिलता था यहाँ पे, देर विल बी नो करंट फ्लोइंग थ्रू। तो यहाँ पे भी स्टिल आपको समझ में आ रहा है ये जो 3 मिली एम्पियर का जो आपको दिख रहा है, स्टिल ये अगर और वैल्यू कम होता तो और जीरो दिखता आपको, नियर टू द जीरो वैल्यू होता। ओके, आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा, क्लियर है थोड़ा ये। तो यही था आपका, इधर पे वही मेजर करने के लिए बोला गया था, दोनों ऑब्जर्वेशन में इनपुट रेजिस्टेंस भी मेजर करने को बोला है, आउटपुट रेजिस्टेंस मेजर करने को बोला है, करंट एम्पलीफिकेशन बीटा, तो करंट एम्पलीफिकेशन बीटा आपको लिखने के लिए बोला है। कोई हैंड रेस कर रहा है, ताहा बगदादी पूछो। ताहा बगदादी, अच्छा मेरे को लगा कुछ डाउट होगा तभी। सॉरी सर, ओके ओके ठीक है। तो यहाँ पे ना आपको कितने के हिसाब से गेन मिल रहा है वो कैलकुलेट करना होगा बीटा। अगर फॉर एग्जांपल आपका 10 माइक्रो एम्पियर के 5 वोल्ट पे 33 था, तो 20 माइक्रो एम्पियर के 5 वोल्ट पे 92 आया, तो क्या हिसाब से गेन आया, तो वो आपको करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर कैलकुलेट करना है। तो करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर बीटा कितना है यहाँ पे, वो आपको इधर पे लिखने के लिए बोला है, इनपुट रेजिस्टेंस आउटपुट रेजिस्टेंस यानी इनपुट वोल्टेज और इनपुट वोल्टेज अपॉन करंट का रेशियो इनपुट रेजिस्टेंस होता है, आउटपुट वोल्टेज अपॉन करंट का रेशियो आउटपुट रेजिस्टेंस होता है। तो ये तीन चीज़ आपको कैलकुलेट करने के लिए बोला गया, लिखने के लिए बोला गया है। तो एज पर योर रीडिंग, रीडिंग के हिसाब से क्या आता है वो आपको लिखना है इधर पे, इनपुट रेजिस्टेंस आउटपुट रेजिस्टेंस करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर बीटा। तो यही था ये एक्सपेरिमेंट में। तो आज मैंने आपको एक्सपेरिमेंट नंबर 22 कंप्लीट कराया है इस मैनुअल का। एक्सपेरिमेंट नंबर 22 आपका क्या था, टेस्ट द परफॉर्मेंस ऑफ बीजेटी इन कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। स्टिल अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है, कुछ डाउट है, तो डेफिनेटली यू कैन आस्क, यू कैन मैसेज, यू कैन कमेंट, आई विल ट्राई माई बेस्ट टू एक्सप्लेन यू वंस मोर वंस अगेन। सो दैट्स ऑल फॉर टूडेज प्रैक्टिकल सेशन। थैंक यू ऑल ऑफ यू फॉर ज्वाइनिंग, अंडरस्टैंडिंग, लिसनिंग। थैंक यू वेरी मच।